अस्सलामुअलैकुम, कैसे हैं आप सब। उम्मीद करता हूं कि आप सब ठीक होंगे। तो आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं बाइक की BJ40L गाड़ी की, जो कि पाकिस्तान में साजगार इंजीनियरिंग लॉन्च कर चुका है। ये एक बहुत ही खूबसूरत 5 सीटर ऑफ रोड जीप है, जो कि आप अपनी मर्ज़ी के मुताबिक कस्टमाइज़ भी कर सकते हैं। आप इस गाड़ी की छत के साथ साथ इसके दरवाजे भी उतार सकते हैं, और जो लोग ऑफ रोडिंग का या हंटिंग का शौक़ रखते हैं, ये गाड़ी उनकी बेहतरीन चॉइस हो सकती है। और आपके जो दोस्त जो शिकार पर जाते हैं या माउंटेन ट्रैक पर जाते रहते हैं, तो ये गाड़ी की वीडियो आप उनके साथ ज़रूर शेयर कीजिएगा। इस वीडियो में हम बात करेंगे इस गाड़ी के फ़ीचर्स की, इंटीरियर एक्सटीरियर की, इसमें हमें इंजन कौन सा मिलता है, और लास्टली इसकी प्राइस की। तो वीडियो पसंद आए तो इसको लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब भी ज़रूर कीजिएगा। सबसे पहले हम इसका इंजन देखते हैं। तो इस गाड़ी में हमें 2.0 लीटर टर्बो इंजन मिलता है, जो कि 218 हॉर्स पावर और 270 न्यूटन मीटर प्रोड्यूस करता है। गाड़ी में 80 लीटर का फ्यूल टैंक भी मौजूद है। इसके साथ साथ गाड़ी में हमें 2 मोड्स मिलते हैं, एक स्पोर्ट्स मोड और दूसरा स्नो मोड। बात की जाए गाड़ी के इंटीरियर की, तो इस गाड़ी का इंटीरियर बहुत ही खूबसूरत है। वैसे जब भी हमारे माइंड में कोई भी ऑफ रोड जीप का ख्याल आता है, तो हमें लगता है कि ये बहुत ही स्लगिश और रिजिड टाइप होगा, लेकिन इस गाड़ी की लुक बहुत ही खूबसूरत है और इसका इंटीरियर टोटली डिजिटल है। इस गाड़ी का मीटर, स्पीडोमीटर, A to Z सब आपको डिजिटल मिलता है। मल्टीमीडिया की बात की जाए तो इस गाड़ी में हमें 11 इंचेस की बड़ी स्क्रीन मिलती है, जहां से आप इंफोटेनमेंट सिस्टम को कंट्रोल कर सकते हैं। इसके अलावा आप स्टीयरिंग से भी इंफोटेनमेंट सिस्टम, क्रूज़ कंट्रोल और लाइट असिस्ट जैसे बटन से भी चीज़ों को कंट्रोल कर सकते हैं। इस गाड़ी की प्राइस की बात की जाए तो पाकिस्तान में इस गाड़ी की इनवॉइस प्राइस है 67 लाख के आसपास। बात की जाए गाड़ी के एक्सटीरियर की, तो ये एक बहुत ही खूबसूरत गाड़ी है, जिसकी फ़र्स्ट लुक रेंगुलर जीप से भी मिलती है, और कुछ लोगों का ये भी मानना है कि ये हमर जैसी लगती है। तो आप कमेंट्स में ज़रूर बताइएगा कि इस गाड़ी की लुक किससे मिलती जुलती है। गाड़ी का फ्रंट देखें तो इसमें आपको यू शेप क्रोम ग्रिल मिल जाती है। गाड़ी का ओवरऑल डिज़ाइन बहुत ही एलिगेंट और डोमिनेंट है। उम्मीद करते हैं कि आपको ये वीडियो बहुत ही पसंद आई होगी। तो अगर वीडियो पसंद आई हुई तो इसको अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिएगा, लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा, और बेल के आइकन को भी प्रेस कर दीजिएगा, ताकि हमारी हर वीडियो का एक नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। तो आपसे मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए खुदा हाफिज़।